हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक नई वीडियो लेके आया हूँ। ये सुजुकी कंपनी की गाड़ी का टायर है मैक्रो। इस टायर में प्रॉब्लम क्या है आपको दिखाते हैं। ये देखिए, एयर लीवर था, टायर में एयर लीवर था। आप पार्टी ध्यान नहीं दिया तो बबलिंग कर रहा था, अचानक ब्लास्ट किया। इसी को ने जान है तो जहान है। गाड़ी आपका जब भी बबलिंग करे तो टायर चेंज कर दें। चलिए इसका पहले बीट तोड़ेंगे। एक तरफ का बीट टूट चुका है, अब दूसरा तरफ का हम बीट तोड़ने जा रहे हैं। टायर लीवर से पहले टायर को खोलेंगे हम। इसी तरह टायर लीवर से टायर पूरा बाहर निकालेंगे हम। टायर लीवर को फंसा के इसी तरह ठोक के हम बाहर निकालेंगे हथौड़ी से। अब न्यू टायर जेके कंपनी का टायर है, टैक्टिक मैक्स, और टायर का साइज है 1.65-70-8-14। न्यू टायर है, इसको हम फिट करने जा रहे हैं। और जब भी फिट करें तो येलो कलर का सामने करें, बल्ब के सामने। थोड़ी सी ठोक के हम बैठाएंगे। टायर लीवर से टायर को फिट करेंगे। न्यू टायर फिट हो चुका है। अब इसमें हम हवा डालने जा रहे हैं। आसानी से ले लिया हवा। ट्यूबलेस टायर में इसी तरह तरीका से हम हवा डालते हैं। तो 32 पॉइंट हम प्रेशर डालें। अब बताइए मेरा वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।